हेलो दोस्तों। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक ऐसे स्पीकर जो दिखने में छोटा है लेकिन साउंड में बवाल मचाता है। नाम है MZ F5 स्पीकर। चाहिए देखते हैं इसमें ऐसा क्या खास है जो इसे बाकी स्पीकर से अलग बनाता है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले बॉक्स ओपन करते हैं। हमें मिलता है यह प्यारा सा स्पीकर। आओ देखिए इसकी बिल्ड क्वालिटी, मेटल फिनिशिंग, रबड़ बेस और ऊपर ग्रिल डिजाइन को काफी प्रीमियम लगता है। साथ में बॉक्स में मिलता है चार्जिंग केबल, यूजर मैनुअल और एक बॉक्स केबल, यानी सब कुछ तैयार है चलाने के लिए। अब बात करते हैं इसके फीचर की। इसमें आपको मिलता है ब्लूटूथ 5.3 जिससे कनेक्शन सुपर फास्ट होता है। बैटरी बैकअप की बात करें तो 6 से 8 घंटे का प्ले टाइम है। साथ में TF कार्ड, पेन ड्राइव सपोर्ट, FM रेडियो भी है। और हाँ, हमें इस RGB लाइट भी म्यूजिकल के साथ मिलता है। पार्टी बॉक्स एक कदम अच्छा है। साउंड बेस्ट है। अब करते हैं साउंड टेस्ट। यहाँ थोड़ा म्यूजिक प्ले करते हैं ट्रांसिस्ट के साथ। बेस एकदम अच्छा है। तो दोस्तों, अगर आप ढूंढ रहे हैं एक बजट में प्रीमियम साउंड वाला पोर्टेबल स्पीकर, तो MZ F5 आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी अनबॉक्सिंग वीडियो लाते रहें। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।